तो हम लोग इस समय भिगवान बर्ड सेंचुरी पहुंच चुके हैं और हमारे साथ दीपांजन और अर्नब जो क्रिएटिव आर्टिस्ट साथ में है। यो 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 हम लोग अभी प्रकृति का नज़ारा लेंगे। थोड़ा मैं आपको एक बार व्यू दिखा देता हूँ। ये देखिए पीछे पूरा लेक है और अभी हम लोग उधर ही जा रहे हैं। इस समय हम लोग भिगवान लेक में बोटिंग का आनंद ले रहे हैं। हमारे साथ अर्नब मिस्त्री जी हैं और पीछे आप देख सकते हैं दीपांजन बड़ा सा लेंस लेके जूम मार रहे हैं। नई नई बर्ड्स उनको मिल रही हैं और यहाँ पे माइग्रेंट बर्ड्स आती हैं। एक्चुअली ये डैम के पीछे का एरिया है जहाँ पे पानी काफ़ी दिन जमा रहता है, तो नम मिट्टी मिलती है बर्ड्स को, और कम वाटर में जब नम मिट्टी मिलती है तो उनको यहाँ पे चारा अच्छा मिलता है और ये बाहर की बर्ड्स भी यहाँ पे आती हैं। बहुत ही शांत और बहुत ही सुंदर नज़ारा। हम उस छोर से बोटिंग स्टार्ट किए थे और धीरे धीरे करके लगभग 2 किलोमीटर हम बोटिंग कर चुके और इस छोर आ गए। इधर छोटे छोटे ट्रीज हैं और उसमें बर्ड्स आके बैठे हुए हैं, रेस्ट कर रही हैं। आप देखिए नज़ारा कितना खूबसूरत है। कितने पास आ गए हम लोग। जैसे जैसे हम बर्ड के पास पहुँचे, जो हमारे गाइड हैं उन्होंने बोट का इंजन बंद कर दिया और आप देख सकते हैं वो धीरे धीरे चप्पू चलाने लगे ताकि एक भी बर्ड्स यहाँ से उड़ के जाने न पाए। आप देख सकते हो सारी बर्ड्स बैठी हुई हैं, अपना चारा एंजॉय कर रही हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल। स्पून बिल देखो ऊपर चार स्पून बिल पूरा सामने बैठे।
ये इधर जो दो ऑरेंज कलर का विंग्स है, जिसका कौन सा है? पेंटेस्ट गोल हुआ है। इधर ये जो छोटी वाली है कौन सी है? टर्न है वो, जिसका टर्न बेरे वो टर्न है, ज़्यादा रे वो टर्न है। ओके। अरे मूवमेंट करने अरे हो गया।